वेलकम बैक टू स्वागत है हमारे एक न्यू ब्लॉग में मिनी ब्लॉग में। तो आज मैं आया हूँ संबोधि रिसोर्ट में, स्टे किया हूँ और यहाँ का देख सकते हो व्यू काफ़ी तगड़ा आ रहा है नाइट टाइम पे। और मैं थोड़ा आगे की ओर थोड़ा अभी आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ क्या क्या चीज़ है और नाइट में आपको क्या क्या देखने को मिलेंगे। इसके बाद मैं आपको थोड़ा कैमरा पीछे की ओर कर देता हूँ और उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे काफ़ी ज़्यादा हरियाली है और हरे पेड़ पौधे लगे हुए हैं। और इसमें आपको पूरी तरह से पूरा फैसिलिटी मिलती है जो कि नाइट में आराम से वॉकिंग कर सकते हैं और साथ में यहाँ पर झुलवा वगैरह झूल सकते हैं, वो भी यहाँ पर दिया गया है। बच्चों के लिए बड़ों के लिए दोनों भी है। इसके बाद हम थोड़ा आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो कि कॉन्फ्रेंस रूम जैसा आपको बड़ा से एक दिख रहा होगा हॉल टाइप से। जो ऐसे ही मिनी ब्लॉग देखने के लिए मुझे फॉलो करो इंस्टाग्राम पे।